हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बनाई है बेसन की पूड़ी, मतलब कि बेसन के पराठे। तो बेसन सीख चुका है, मैं उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाई, तो मैं आपको बता देती हूँ कि बेसन सीख चुके हैं। अब उसके आगे की रेसिपी हम लोगों ने किस तरीके से क्या किया वो मैं दिखाती हूँ आपको। जो हम लोग बाहर कैंप फायर कर रहे हैं, मतलब कि तप कर रहे हैं हिंदी में बोले तो, बैठ के। ये देखिए ये हमारा पूरा सेटअप। यक्षित को देखिए कितना आराम से बैठ के और कैंप फायर कर रहे हैं। तब करने के बाद मैं घर में आ चुकी हूँ। यक्षित को नींद आ रही थी, जो वो रो रहा था, तो उसको लेके मैं अंदर आ गई, उसको सुला दिया। अब मैं भी सोने जा रही हूँ। सो आप मेरा वीडियो देखना पूरा और वॉच करना, सब्सक्राइब करना, लाइक करना। एंड मैंने कुछ रील्स भी डाली, आप वो भी देखना। एंड पसंद आए तो लाइक करना और प्लीज़ सब्सक्राइब करना। थैंक यू, गुड नाइट।